ये चीज अब मेरा है बिल्ली। अब तो देख, वापस कर बैठ, ट्राई करके देख। इस माउस ने कैट को चैलेंज कर दिया। माउस हर रोज कैट को पागल बना रहा था, लेकिन आज कैट ने प्लान बनाया। माउस फंस गया अपनी ही चालाकी में। एंड में दोनों दोस्त बन गए।